तो हेलो गाइस, वेलकम टू साउंड एंड पीस स्टूडियो। मेरा ये जो स्टूडियो देख रहे हैं स्टूडियो साउंड एंड पीस, तो उसमें आज नारायण भाई का एक कॉम्पोजिशन लेके हम आए हैं। सो हेलो गाइस, मैं हूं जॉन एंड यू आर वाचिंग जॉन ब्लॉग्स यूट्यूब चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। सो ये वाला ब्लॉग कुछ इंटरेस्टिंग सा होने जा रहा है एंड हम अभी फिलहाल आ चुके हैं एक जगह पर अपने सॉन्ग के मतलब एक भैया है उस भैया का सॉन्ग रिकॉर्डिंग करने के लिए आ चुके हैं हम लोग। और फिलहाल तो गाइस हम ऑटो से आ चुके हैं और मैं आया हूँ और मेरे भैया कुछ लोग आ चुका है। और यहाँ पर आज ये वाला ब्लॉग कुछ खास सा होने वाला है एंड मतलब भाई बहुत अच्छा होने वाला है एंड आप पूरा एंड तक ज़रूर देखो, ठीक है भाई। सो मैं आया हूँ और मेरे साथ बहुत सारा भैया आया हुआ है और अभी थोड़ा यहाँ पर लेट करेंगे और कुछ ना कुछ सामान लेंगे, फिर स्टूडियो पे जाएंगे। और हमारे भैया है दुर्गा पूजा के लिए हाँ एक गाना आ रहा है, हम लोग का चैनल का नाम है हंसी करो, तो गाना राजवंशी होगा। और हमारे इस सॉन्ग का मेन एक्टर ये बनेगा एक भाई ये रात में सनग्लास लेके आया है, वो कुछ बोलो हमारे ऑडियंस को। ठीक है ठीक है। और हमारे आज का सिंगर कौन है? जोला ये सिंगर हमारा सिंगर आज का सिंगर, कुछ बोलो हमारे ऑडियंस को। क्या बोलूं, आया है अभी, हाँ गाएगा, देखता है कैसे होता है। हाँ हाँ। तो आपने बहुत सारा गाना गाया है, ठीक है ना? तो आपका जो वायरल गाना है वो एक बार हो जाए। वायरल गाना मेरा है वो जो राजवंशी जो सॉन्ग था पहले, জেলা থাকি এই মন তোকে মনে মনে দিশরে, সেলা থাকি এই মন তোকে বারে বারে চাই রে, সেলা থাকি এই মন তোকে বারে বারে চাই রে। ठीक है भाई, आज पूरा खतरनाक वीडियो होने जा रहा है, आप एंड तक देखो। बस फाइनली हम आ चुके हैं हमारे स्टूडियो पे, कॉलर भाई का स्टूडियो, और हमारे को सॉन्ग कम्प्लीट हो चुका है और बहुत अच्छा मतलब हो चुका है ये सॉन्ग जैसे कि मैंने देखा हूँ। सो हमारे यहाँ पे सिंगर है और यहाँ पर कॉलर भैया है और यहाँ पे हाँ म्यूजिक डायरेक्टर है और हमारा सॉन्ग फाइनली कम्प्लीट हो चुका है। तो यहाँ पर बहुत सारा लोग आ चुके हैं स्टूडियो पर और हमारे साथ है कॉलर भैया। तो हेलो गाइस, वेलकम टू साउंड एंड पीस स्टूडियो। मेरा ये जो स्टूडियो देख रहे हैं स्टूडियो साउंड एंड पीस, तो उसमें आज नारायण भाई का एक कॉम्पोजिशन लेके हम आए हैं। मैं म्यूज़िक कंपोज करूँगा, आज गाइड वॉइस रिकॉर्ड हो गया। और जॉन रॉय भाई का चैनल सब सब्सक्राइब करना है, इसमें सब अपडेट आएगा आज म्यूज़िक का, स्टूडियो का सब कुछ। तो सब्सक्राइब इस चैनल। जैसे ही हम स्टूडियो से बाहर निकल चुके हैं और अभी बारिश देने लगा भाई, मुझको तो पता ही नहीं कि बारिश दे रहा है, तो कोई नहीं भाई। तो हमारा स्टूडियो पे काम हो गया ख़त्म और गाना भी हो गया कंप्लीट और कुछ दिनों के बाद हमारा सॉन्ग आ जाएगा एंड कुछ दिनों के बाद हमारा सॉन्ग भी तैयार हो जाएगा और कुछ दिनों के बाद हमारे सॉन्ग हमको मिल जाएगा, ठीक है ना भाई। तो हमारा फाइनली काम हो चुका है कंप्लीट और अभी हम जाने वाले अपने घर। तो चलो भाई, अभी यहाँ पर हमारे ऑटो यहाँ पर है जो कि हमने रिजर्व कर लिए है और चलो।